indeed a great honor to have the invitation to chair this lecture. There are two incredibly important people on stage, and I'm not going to speak for long, except to just briefly make a couple of remarks. I think Iqbal Lala, for us, for many of us, especially living, studying, working in London, who've been following the events in Pakistan for, continue to follow the events, has emerged as a voice of sanity, of courage, of inspiration, of poetry that he writes. And it is entirely fitting that he should deliver the second Bacha Khan lecture. Now today is the 20th of January, the 30th death anniversary of Khan Abdul Ghaffar Khan. It's an anniversary that many of us, I think, have marked privately in our own lives because we knew, we remember the day when Bacha Khan died, and that extraordinary funeral that followed, which saw international borders opened, wars ceased, the border turned into a frontier, and people traveled in the thousands across the Durand Line between Pakistan and Afghanistan. I've just learned that Iqbal Lala himself was part of that funeral, and I think that death and the funeral that followed it was an important one because it had messages about how we conduct our politics, how we create communities across regions, across nations, across political divides. So it's entirely fitting we are holding the lecture today on the 20th of January, and a warm thanks to all of you for having come out in this absolutely awful London weather. Thank you. Now the two men on stage are also two very important fathers, and I think fatherhood is a very important theme of the people on the stage. We know, of course, Ziauddin Saab as Malala's father, but he is, continues to be a great education and human rights activist. He's a global ambassador for the UN. And of course, we all knew, some of us knew of Iqbal Lala's poetry and his career as a poet, but we know of him because of his son, who all of us remember and mourn and are incredibly inspired by. So these are two very important fathers, and I think it's a real tribute to the children that they have produced and the battles they have taken on with such incredible courage that I think every young person, every old person, every middle-aged person in the world is inspired, not just people in Pakistan. It's a good information, the name of the sons and the daughters as well. Everybody in this audience knows. There is, of course, Malala's father is Ziauddin Saab, Malala Yousafzai. The world knows her, and the world knows, sadly, for the wrong reasons, but we're incredibly proud of him, Mashal Khan. I just want to make one final point about the kind of politics that we are so impatiently waiting to hear from Iqbal Lala about. I think there was something radical about Bacha Khan's political ideology because it was deeply rooted in Islam, in being Muslim, but embracing a completely new way of political resistance, of adopting nonviolence, of Atmeh Tashabbuh, which he believed right, not only through the colonial period, but right into the 90s, into the 1980s, when he finally died, working with and against the Pakistani state as maybe. But this combination of being Muslim, of being a proud Pashtun, of adopting nonviolence, are these three themes that are absolutely core to a new kind of politics that we have seen in this part of the world. And this combination of a bundle of ideas that stood for egalitarianism, that stood for what we might call a set of liberal values, standing for education, after all, Bacha Khan started, really, not with the Khudai Ki Nadkar movement, but opening Azad schools all over the Northwest Frontier, because
children in the colonial period simply didn't have access to schooling. So this emphasis on education that we have seen in Bacha Khan's own career actually continues very much in both what Ziauddin Saab has fought for and Iqbal Lala continues to fight for. There is a fight, there's a standing up against injustice, and there is an attention to gender equality in the Khudaikan's government. We don't talk about it much. We see men in red uniforms as the image of the Surat Posh. But there was a great emphasis played on men and women equally taking the responsibility of taking the politics forward. And here again, I think both Malala and Mashal are indeed beacons of their generations. So without further ado, let me allow me to invite Ziauddin Saab to say a few words before he gives the stage to Malala. अस्सलाम वालेकुम। मैं उर्दू में बात कर सकता हूँ? समझ आती है सबको? अच्छा। Thank you so much, Dr. Mokalika। और ये बात मेरे लिए बायसी सदिफ्तिखार, बायसी मुस्तदत है कि मैं आज अपने हीरो मोहम्मद इकबाल इकबाल इनका पूरा नाम है ये शायर हैं इसलिए शायर अपने साथ तखल्लुस भी इस्तेमाल करते हैं मैं मोहम्मद इकबाल इकबाल साहब का तारुफ कर रहा हूँ जिनकी जुरत बहादुरी और इस्तिकामत ने करोड़ों लोगों को मुंह किया है करोड़ों लोगों को तब्दील कर दिया है और कुछ देर पहले हमारी बात हो रही थी जफर अली खान से जो कि लंदन में रहते हैं और इकबाल लाला के बांझे हैं उसने एक दिलचस्प बात की कि इकबाल लाला के गांव में छोटे बड़े बुजुर्ग छोटे बड़े मर्द खवातीन सब इकबाल मोहम्मद इकबाल इकबाल को प्यार से लाला जी कहते हैं तो इनकी अपने गांव में जो मकबूलियत है इनकी खूबसूरत शख्सियत का अंदाजा उससे भी होता है इतनी मुश्तरक जो मेरे और इकबाल लाला के दरमियान है वो ये है कि हम दोनों अपने बच्चों के नाम से पहचाने जाते हैं वी बोथ आर नोन बाय आवर चिल्ड्रन आई एम मलाला'स फादर एंड ही इज मशाल खान'स फादर बट द स्टोरी डज नॉट एंड देयर इकबाल लाला Who is Iqbal Lala beyond being the father of Mashal Khan? This is a very important question. और मैं चाहता हूँ कि मैं उस पर थोड़ी सी बात करूँ। चंद चीजें, I want to highlight few things. Iqbal Lala की फैमिली के बच्चों के नाम मैं आपको बता दूँ। Iqbal Lala के चार बच्चे थे, अब तीन रह गए हैं। बड़े बेटे का नाम है अमल खान जो कि पश्तून बहादुर हीरो का नाम है दूसरा बेटा था मशाल खान सेकंड सन मशाल कहते हैं मिशन को रोशनी को तीसरी बेटी का नाम है जो तीसरे नंबर पर है बेटी है उसका नाम है सूर्या इकबाल इकबाल खुद भी तरक्की प्रोग्रेस सूर्या मतलब सितारा रोशनी है पर चौथे बच्चे और दूसरी बेटी का नाम है सबा इकबाल सुबह डॉन मॉर्निंग लाइट अगेन मैंने इकबाल साहब की शायरी सुन ली 16 तारीख को ये आए हैं हम एक साथ रहते हैं और मेरी वाइफ तौर पे के तो अब इतना ये जरा कहीं और चले जाते कि तो इकबाल लाला को मिस कर रहे हैं इतना खूबसूरत इंसान मैंने जिंदगी भर में नहीं देखा तो इनकी जो जिंदगी है ये रोशनी से इस्तेआरा है इनकी शायरी जब मैंने सुनी तो उसमें एक दीवा जिसको पश्तो में कहते हैं मशल मशल खुद सितारे रोशनी सबा सारी शायरी इन चीजों से बड़ी पड़ी है
फिर एक बाल लाला ने ये भी मुझे बताया, he told me a story, beautiful story, कि जब उनकी बेटी का बेटी पैदा हुई तो उसके पहले साल गिरा जो था फर्स्ट बर्थडे, इकबाल लाला ने उस सालगिरह को जैदा के गांव में बड़े धूमधाम से बड़ी पार्टी की. He celebrated the first birthday of his daughter with big, big party to break the chains of patriarchy. He wanted to give a strong message to his community that there is no difference between a boy and a girl should be equally celebrated as a boy. And this is very interesting that we had some text messages, Nadir Chima, me and Storia Iqbal, and her brother. And in one of the messages, Amal Khan, he tells Chima that I am going to ask my sister and then I'll come back to you. Maine kaha, isko kehte hai tabdili. Ye nahi hai ki main bhai ko mere paas aake main jo kuch kahunga wahi theek hai. No, I'll ask my sister. That's the church. If I continue on speaking about Iqbal Lala, I think I'll take hours and hours and hours, and it will not end really. I must say that for this generation, he is the bravest Pashtun I have ever seen. सियासी तौर पर देखें इकबाल लाला एक सिर्फ एक वालिद नहीं थे, ये तो उसके फैमिली वैल्यूज हैं, फैमिली वैल्यूज वेयर देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन अ बॉय एंड अ गर्ल, वेयर देयर इज अ डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन विद इन फैमिली, एवरीबॉडी कैन स्पीक, नो सेपरेशन ऑन फ्रीडम ऑफ थॉट्स इन द फैमिली, दैट इज द फैमिली वैल्यूज हु ही कैरीड फॉर लॉन्ग एंड स्टिल दे हैव. And then Iqbal Lala ki jo siyasi zindagi hai, Iqbal Lala ne hamesha mehroom, maghroor, majboor aur mazloom logon ke liye awaaz uthayi hai. Mazdooron ke saath khade rahe hain, kisanon ke saath khade rahe hain. Aap inki shayari padhenge to ye usme yahi hai ki zanjeere tod denge, ye andhere khatam kar denge. Aur मैं उनकी उनकी पश्तो शायरी का कुछ हिस्सा आपको थोड़ा सा अगर आप माइंड ना करें. विद द हुसैन बसर उचत हुई, हर यजीद ब मलामत हुई, हर शमर बिस्तोमाना से तमुन बमाती थी. जाकिर कहते हैं कि हुसैन का सर ऊंचा होगा, यजीद मलामत होगा, हर शिमर पशेवान होगा और सितम छूट जाएंगे. और आगे कहते हैं, यो सेलाब बहुर्जम भी दरनाद मशालुनु दा थ्यरी बथार पताकड़ी तो तबुन बमाती जी. कहते हैं कि रोशनियों का मशालों का एक सेलाब होगा, there will be a flood and flood of lights and all these darknesses that will be, यानी ये खत्म कर दिए जाएंगे, finished. And the darkness will be broken. अंधेरों को थेरगियों को थोड़ा जाएगा. ये इनकी शायरी है और ये इकबाल लाला है. लेकिन 13 अप्रैल जब बशार खान पे जिस दिन हमला हुआ, 13 अप्रैल 1917 को, पिछले साल 2017 को, उस दिन इकबाल लाला की जिंदगी तब्दील हो गई, अक्सर तब्दील हो गई. और इकबाल लाला 13 अप्रैल 2017 से लेकर आज तक इन्होंने, आप देखें ना कितना मुश्किल होता है, हाउ डिफिकल्ट इट इज, आई मीन यू ऑल आर हियर एंड यू नो दैट व्हेन यू हर्ड अबाउट दिस शॉकिंग ट्रेजेडी, हाउ मच यूर हार्ट, हाउ मच पेनफुल इट वॉज फॉर एवरी वन ऑफ यू, था ना सबके लिए.
If we all were so shocked, you think of a father. It is beyond our thinking. And there was some quietness for some time. But Ballala stands with resilience, stands with patience, stands with peace, stands with non-violence. And the first thing Ballala says, that yes, my son has been attacked and has been killed, but the attackers, the bigots, they have challenged and they have broken the writ of the government. They have challenged the writ of the state. If the state can restore its right, my right will be restored. First thing. And then he says that my mashal will never come back, but I am standing for all mashals of this country. مشال خان کا کیس لڑ رہا ہے اس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی اور یہ کیس وہ صرف عدالت میں نہیں یہ کیس وہ پاکستان کی گلیوں میں پاکستان کے پبلک میں پاکستان کی ہر جگہ پہ مشال خان کا کیس اور یہ صرف مشال خان کا نہیں ہے یہ پاکستان کا کیس ہے مشال خان کیس is پاکستان's کیس because اقبال لالا is standing for every مشال یہ ہر ملالہ کیلئے کڑے ہیں اور ہر مشال کیلئے کڑے ہیں اور میں آپ کو یہ بھی بتا دو کہ بلیسفیمی کی حوالے سے جب سے مشال خان کا واقعہ ہوا ہے اس کے بعد جس طرح اقبال لالہ کڑے ہوئے ہمارے ملک میں تبدیلی آئی اقبال لالہ is standing for all those people who are beyond bars because of blasphemy charges. Iqbal Lala is standing for all those people who were ruthlessly killed, publicly lynched, burnt because of the blasphemy charges. Iqbal Lala is standing for all those people who are oppressed. Iqbal Lala is killed for all those people who are being killed by the state elements, some state elements and non-state elements, by the non-state elements like Taliban and by state elements as Naqib Masood was killed a few days ago. We condemn that. We condemn that. So Iqbal Lala is standing for all those people. And Iqbal Lala, we stand with you because you stayed for us. The whole world is standing. The whole world is standing. There is a khatun hai, Peshra Iqbal. She has come from Germany. Holland se aayi hai, Rosemary. Sirf Iqbal Lala aapko dekhne ke. So we are staying with you. And when Bacha Khan ki baat aati hai, we'll be talking about Bacha Khan and his philosophy. I must tell you, so far I know Iqbal Lala. I will be very short. Iqbal Lala is living the philosophy of Bacha Khan. And he is leading with the philosophy of Bacha Khan. Iqbal Lala is living the philosophy of Bacha Khan. Bacha Khan ke naam lene wale bahut hain. Karte ho kuch nahi hai jo unhone bataya tha ya jo karte the.
Iqbal Lala is leading on philosophy of Bacha Khan, and he's leading with the philosophy of Bacha Khan. And Nadir Chima and Bloomsbury Pakistan, you invited me last year. You will be inviting many, many in the coming years, but you will never find any suitable person like Iqbal Lala. मेरे ख्याल में मैंने बहुत लंबी बात की I'm sorry but ये मेरे दिल की थी मैं चाहता था कि आपके साथ शेयर और बस आप सबका बहुत शुक्रिया अब आपकी खुशी के आपके रिस्पेक्ट के इजहार में मोहम्मद इकबाल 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 लाला तशरीफ लाएंगे और आपसे अपनी स्टोरी शेयर करेंगे मोहम्मद इकबाल تاریخ کا جلسہ ہوا تو باچا خان بابا اپنے ساتھیوں سمیت
गिया और उसने शिरकत की और ये वो जलसा था जिसमें महात्मा गांधी मौलाना अबुल कलाम आजाद हकीम अजमल खान और अली बिरादरान ने भी शिरकत की। बादशाह खान बाबा ने 10 अप्रैल 1921 को उत्मानजाई में आजाद स्कूल का क्याम अमल में लाया। आजाद स्कूल में बादशाह खान ने अपने बेटों अब्दुल गनी खान और अब्दुल वली खान को दाखिल कराया और अपने बच्चियों को भी उसमें दाखिल कराया। अगरचे उस वक्त तो खानदान की तरफ से उस पर बहुत तनकीद भी की लेकिन उसने बच्चियों को भी उसमें दाखिल कराया। और आजाद स्कूल में बादशाह खान बाबा के पास पहली तादाद जो थी वो 45 थी और दूसरे साल ये तादाद 350 तक चली गई। आजाद स्कूल को जामिया मिलिया दिल्ली के साथ जोड़ा गया और जामिया मिलिया वाले वहाँ आकर उसके इम्तिहान लेते रहे और आगे तालीम के लिए फिर वो बच्चे जामिया मिलिया दिल्ली जाते थे। आजाद स्कूल में डॉक्टर इकबाल का तराना हिंदुस्तान हमारा है वो भी गाया जाता था। उसमें मकालमे भी होते थे, उसमें शायरी भी होती थी, उसमें ड्रामे भी होते थे और सर हिंदुस्तान आज़ाद, इनकलाब आज़ाद, फख्र अफगान जिंदाबाद ये नारे भी लगते रहते थे। 1927 में मौलाना जफर अली खान ने इस स्कूल का दौरा किया और सन 1938 में महात्मा गांधी ने भी इस स्कूल का दौरा किया। इन जुम्मन ने असलाह पागाना के प्लेटफार्म से माशरे की असलाह के काम का आगाज किया। बादशाह खान ने कहा तुम्हारी जमीन वीरान है इसे आबाद करो, तो उन्होंने एक ज़राती इंडस्ट्री को भी फ़रोग दिया और उत्मानजाई में गुड़ की मंडी कायम की, लोगों को तिजारती रोजगार की तरफ रागिब किया। बादशाह खान ने कहा कि ज़रात और तिजारत में आगे बढ़ो। 17 दिसंबर 1921 में बादशाह खान को आज़ाद स्कूल से गिरफ्तार किया गया और 40 NCR के तहत पेशावर जेल के छठी वार्ड में बंद किया। आज़ाद स्कूल कायम करने और अफगानिस्तान को हिजरत के जुर्म में बादशाह खान बाबा को 3 साल की सजा हुई। जेल में बादशाह खान ने किसी किस्म के मुलाकात लेने से इनकार किया। हुकूमत ने बादशाह खान से कहा कि अगर आप सूबे के दौरे न करें तो आपसे रियायत की जा सकती है, लेकिन बादशाह खान बाबा ने ये मुलाकात लेने से इनकार किया। इस बात से बादशाह खान बाबा की साबित कदमी और नजरियात की पुख्तगी का इजहार होता है। इन्हें 2 माह तक के लिए तन्हाई में रखा गया। ये वो चीज़ें थी जिसने बादशाह खान को औलाद और सख्जान बनाया। फरवरी 1922 को बादशाह खान को डियाई खान जेल मुंतकिल किया गया। ये इंतहाई गर्म तरीन और गंदा जेल था और यहाँ कैदियों से नारवा सलूक किया जाता था। जेल में रोजाना बादशाह खान 20 सेर गंदम पीसता था। बादशाह खान ने जेल में लिफाफे बनाना और कदर का कपड़ा बनाना और पीड़िया बनाने का काम भी किया। बादशाह खान को जब मौका मिलता था तमाम कैदियों को मोहब्बत अमन अदम तशद्दुद का दर्ज दिया करता था। जेल वालों को पता चला तो बादशाह खान बाबा को छठी वार्ड में बंद किया। इस बात पर जेल वाले बादशाह खान बाबा से खफा हो गए और उसको डेरा गाजी खान जेल मुंतकिल किया। इस जेल में बादशाह खान बाबा को चरखा काटने का मुशक्कत दिया गया। बादशाह खान को सीख लाभ दिया गया जिसमें सब 20 KG थे और मुस्लिम बादशाह खान के अलावा 2 हिंदू और बाकी सिख के जी थे। बादशाह खान ने लाहौर जेल में मजाहिब का भी तजिया किया और मुतालिया किया और सेकुलरिज्म समझने की कोशिश की।
इसमें बादशाह खान बाबा ने अपने दांतों का इलाज भी किया, हुकूमत ने डॉक्टर को बुलाया और बादशाह खान बाबा जब उसको मुआवजा देने की कोशिश कर रहे थे तो डॉक्टर ने कहा कि हम अपने मुहसिनों से फीस वसूल नहीं करते हैं और हम जब जेल नहीं काट सकते हैं तो फीस क्यों वसूल करें। बाद में बादशाह खान बाबा को 1923 में मियांवाली जेल मुंतकिल किया और इसी जेल में 1924 को रिहाई मिली। इंजुमन असलाह अपागना ने बादशाह खान की रिहाई की खुशी में बड़े जलसे का एहतमाम किया। लोगों ने हजारों की तादाद में शिरकत की। बादशाह खान को इसी जलसे में फख्र अफगान का खिताब दिया गया। बादशाह खान ने तकरीर की और पुख्तून कौम से कहा कि गुलामी की जंजीरें तोड़ दो और आज़ादी के लिए कमर बस्ता हो जाओ। बादशाह खान ने इस्लाह पागना को और भी मुनज़्ज़म किया, स्कूल खुलवा दिए, वार्ड बन में गए, सवाबी में कायम किए, रुस्तुम में कायम किए और बादशाह खान बाबा ने 1927 में अखबार पुख्तून जारी किया। इनका ख्याल था कि एयरपोर्ट से जायद पुख्तून कौम को अपनी मादरी जुबान में भी तालीम देना ज़रूरी है। ये अखबार पुख्तून कौम में बहुत मकबूल हुआ। इसमें पुश्तो शायरी, सियासी व नस्बी मजामीन, ड्रामे, मजहबी बातें और मकालमे लिखा करते थे। पुख्तून कौम बैनुल अक्वामी सूरत हाल के बारे में तजवीज़ छपा करते थे। ये शायद चंद महीनों में 3,000 तक पहुँच गई। सारी हिंदुस्तान में लोग इसके मेंबर बने। ये अखबार अफगानिस्तान में भी मशहूर हुआ। अफगान बादशाह अमीर अमानुल्लाह खान ने इस अखबार को बहुत पसंद किया और अपनी रिहाइयत को सीखने का और समझने का हुक्म दिया और कहा कि 3 साल बाद अफगानिस्तान में सरकारी और तालीमी जुबान पुश्तो होगी। अफगानियों ने भी पुख्तून जा यानी पुख्तून आवाज़ के नाम से रिसाला शाया किया। इसी वजह से पुख्तून शुरा में एक अजीम इनकलाब पैदा हुआ। पुख्तून शुरा ने इतफाक इतिहाद भाईचारे आज़ादी और तरक्की की नज़में लिखनी शुरू की। अप्रैल 1930 में जब बादशाह खान जेल में थे तो पुख्तून अखबार पर पाबंदी लग गई। बादशाह खान रिहा हुए तो रिसाला फिर जारी किया। 31 में बादशाह खान फिर जेल गए तो फिर रिसाले पर पाबंदी लग गई। 1937 में बादशाह खान जेल से रिहा हुए तो रिसाले ने बड़ा जोर पकड़ा और महीने में 3-3 बार छपने लगा। सवाई 40 के अखबार को 1945 तक छपता रहा और तकसीम के बाद 1947 में हुकूमत ने इस रिसाले पर पाबंदी लगा दी और रिसाले की कापियाँ जब्त की। दूसरा मरहला खुदाई खिदमतगार तारीख का क्याम था। नवंबर 1929 को बादशाह खान बाबा ने एक नई जुमात खुदाई खिदमतगार बनाने का ऐलान किया। खुदाई खिदमतगार तारीख दरअसल इस्लाह पागना का तसलसल और जद्दोजहद का एक हिस्सा था, मगर इसमें अब वतन की आज़ादी और कौमी इत्तेहाद को बाकायदा तहरीरी शक्ल देकर हिंदुस्तान की आज़ादी की तारीख में अपना हर अव्वल किरदार अदा करने का पस मंज़र था। खुदाई खिदमतगार तारीख का हलफनामा ये था, मैं खुदा को हाजिर व नाजिर और शायद गर्दानता हूँ और हल्फिया इकरार करता हूँ कि दर्ज ज़ेल उसूलों पर कारबंद रहूँगा। मैं अपना नाम और खुद को खुदाई खिदमतगारी के लिए सदाकत और ईमानदारी से वक्फ करता हूँ। मैं अपनी जान माल और आराम ईमानदारी के साथ अपनी कौम की खिदमत और वतन की आज़ादी के लिए कुर्बान करता रहूँगा। कोई वो काम नहीं करूँगा जो कि खुदाई खिदमतगारी के लिए नुकसानदेह हो। मैं तमाम मखलूक खुदा की खिदमत करूँगा। मेरा नस्बुलैन वतन को आज़ाद कराना होगा। मैं अपनी खिदमत के लिए किसी चीज़ की लालच नहीं करूँगा। मेरी तमाम कोशिशें खुदा की रजा के लिए होगी और नमाइश के लिए नहीं होगी।
lal ranga parcham benket madgaro ka parcham karar diya gaya aur lal ranga uniparo lai khud madgaro ka lebas ke taur par ete man kiya diya aur taslim kiya diya lai khud madgar tanzim ko itni tasata se upar tak munazzam kiya lai khud madgar tanzim ka sada pooji andaz mein rakha jiski buniyad adme tashaddud par tha 1932 میں خدای خدمت گاروں کی تعداد 3 لاکھ تھی 40,000 لوگوں نے خدای خدمت گاروں نے جیل کاٹا خدای خدمت گاروں کی ٹریننگ کیمپ لگایا جاتا تھا خدای خدمت گار نیند سے بیدار ہو کر نماز پڑھتے تھے اور اس کے بعد جسمانی فٹنس کے لیے ڈرگ کیا کرتے تھے دوڑتے تھے اور لانگ مارچ بھی کیا کرتے تھے چائے کے ناشتے کے بعد خدای خدمت گار اپنے آس پاس کے گاؤں میں جا کر مسجدوں حجروں اور گلیوں کو صاف کیا کرتے تھے باچا خان خود ہاتھ میں جھاڑو لیے لوگوں کے حجرے اور گلیاں صاف کیا کرتے تھے صبح کے کام سے پارے ہو کر خدای خدمت گاروں کے اسکول لگتے تھے جس میں قومی جد و جہد کے بارے میں سیاسی تعلیم دی جاتی تھی شام کو چرخہ چلانے کی تربیت دی جاتی تھی جس میں روئی سے کپڑا بناتے تھے رات کے 10-11 بجے تک شاعری پڑھتے تھے مکالم اور ڈرامے کرتے تھے کیمپ 800 خدائی خدمت گار کیمپ میں 800 خدائی خدمت گار حصہ لیتے تھے خدائی خدمت گاروں نے ہر قسم کی سختی اور صعوبت سے برداشت کی گاؤں کی تلاشی لی جاتی بے عزتی سے گزرنا پڑتا تھا کھڑی بسلیں جلا دی جاتی تھی اور جیلوں میں جانا پڑتا تھا پاچا خان کے خدائی خدمت گاروں کے پاس کوئی ہتھیار نہ تھا جو تھا وہ عدم تشدد تھا پاچا خان نے 1910 میں پختون کلچر کا تجزیہ کیا اس لیے اس نے عدم تشدد کا راستہ اختیار کیا پاچا خان نے کہا کہ عدم تشدد لوگوں میں محبت بھائی چارہ ہمت اور جرت پیدا کرتا ہے عدم تشدد میں شکست نہیں ہے یہ ایک مکمل فلسفہ حیات ہے پاچا خان نے کہا خدائی خدمت گار وہ ہے جو سچائی کا راستہ اختیار کرے اور مظلوموں کا ساتھ دے خدائی خدمت گاروں کا پہلا کنونشن مارچ 1930 میں بمقام مرغوز سوادی میں منعقد ہوا سوادی کے لوگوں نے خدائی خدمت گار تاریخ میں تاریخی اور بے پناہ قربانیاں دی کنونشن میں شعر و شاعری تقاریر ڈرامے اور مکالمے ہوئے پاچا خان نے اپنی تقریر میں کہا دنیا میں وہ قومیں ترقی کر سکتی ہے جو باتیں کم اور کام زیادہ کرتی ہے دوسرا مرحلہ پاچا خان کی ویژن کے مطابق نیک اور اچھا انسان وہ ہے جو خدائی خدمت گار ہو خدا کی مخلوق کی خدمت کرتا ہو اور کاروان حیات میں جیو اور جینے دو میں مدد دو کی نسل کا علم بردار ہو ایک انسان کو علم دوست ہمدرد اور جمہوریت پسند ہونا چاہیے انسان کو اپنی جبلتوں کا غلام نہیں ہونا چاہیے بلکہ جبلت اس کی قابو میں ہونی چاہیے ایک دوسرے کی رائے کا احترام کرنا چاہیے انسان کا منشور یہ ہونا چاہیے کہ صوفیوں کی طرح تمام انسانوں سے پیار کرے ایک اچھے انسان کو دنیا بھر کے انسانوں کی بقا اور خوشی کا ارزومند اور متلاشی ہونا چاہیے ایک مثالی انسان کو سادگی کی اصول پر کاربند رہنا چاہیے ہمیشہ سچ بولنا اور سچ کا ساتھ دینا چاہیے ایک مثالی انسان کو چاہیے کہ خدا کی زمین پر فساد پھیلانے والوں کو اچھا نہ سمجھے کیونکہ خدا خود فساد کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا ہے اور نہ پسند کرتا ہے انسان وہ ہے جو کہ اپنے نظریات اور عقائد کے ساتھ ساتھ تمام دنیا کی نظریات اور عقائد کا احترام کرے اچھا انسان وہ ہے کہ خواتین کو باعزت سمجھے اور خواتین کی تعلیم اور کردار کو معاشرے کے لیے لازمی سمجھے یہ تمام مذکورہ خوبیاں پاچا خان کے کردار میں موجود تھی دنیا کے موجودہ تاریخ میں پاچا خان جیسی ہستیاں بہت کم ہوگی اگر ہم پاچا خان کی علم دوستی انسان دوستی
muhab par aman waashti ki nazriye par amal kare to tamam duniya ko aman ka gharwara banaya ja sakta hai kyunki maujooda duniya ko is waqt tar safai par jaisa shakti ki ashad zarurat hai aur baqul nabi jalib naam nabi ka lene wale kul pasche begane se ho aapne to maujood hai jalib sab duniya se pyar karo کارخانے قائم کرو دوسرے دن امریکی سفیر آیا
Baba, se kaha, tuti ki am hukumat e Pakistan se keh denge, aur baad mein ye bhi jo ye gadan mazay left ye lifted hai sawab bhi mein ro bhi mein to ye baba ke tajwid se wo isi tarah aadmi tashaddud ke raste se wujood mein aaya. Ek dafa baba aaya tha sawab mein to us waqt एक तारीख चल रही थी नौ सितारों की इत्तेहाद की और वो बुर्ज़ साहब की हुकूमत के खिलाफ थी और उसमें एनडीपी भी शरीक थी. तो बाबा ने उस वक्त ये कहा कि वो तारीख मैंने कब शुरू की. तो सही जवाब मैंने दिया कि आपने बाबा सन 1910 में इस्लाह अफगाना की तारीख शुरू की थी. तो मुझे करीब बिठा दिया तो मुझ में दिल आ गया. तो मैंने बोला बाबा मैं एक सवाल कर सकता हूँ. तो बाबा ने कहा बेटा क्यों नहीं सवाल करो, मकालमा तो बहुत अच्छा चीज़ है और तुम तो नौजवान हो, लोगों को समझाओ कि सवाल और जवाब करो और मकालमा करो और मशवरा किया करो. तो मैंने ये सवाल किया कि बाबा ये जो नौ सितारों की तारीख जो है ना चल रही है भुट्टो साहब की हुकूमत के खिलाफ और इसमें ये हमारी पार्टी जो है ना ये भी हिस्सा ले रही है, तो क्या आपकी नज़र में ये दुरुस्त इकदाम है कि नहीं है. तो बादशाह खान बाबा खामोश हो गए. फिर उसने मुझे जवाब दिया और कहा कि देखो पाकिस्तान सन 1971 में यानी जमहूरियत की पटरी पर चढ़ा है, लेकिन वो भी उस वक्त के हजरत कायदे आजम का आधा पाकिस्तान चला गया था. फिर भी बट्टू साहब ने इस जमहूरियत को संभाला दिया और ये लोग अब उस जमहूरियत को तबाह और बर्बाद कर रहे हैं. तो मैं रहूंगा कि इसके साथ नहीं है. फिर कुछ देर के बाद बादशाह खान बाबा ने कहा कि देखो बेटा न मैं ये तस्वर कर सकता हूं और न तुम ये तस्वर कर सकती हो कि इस मुल्क पर एक बहुत बड़ा अंधेरा आने वाला है और वो अंधेरा 77 के माशाल्लाह की शक्ल में था. हम वो लोग हैं अभी जो हमारा यह नस्ल है उन्होंने अमन और राष्ट्रीय नहीं देखा है, हमने आधा अमन देखा है. 77 से पहले लोगों के घरों के दरवाजे भी नहीं, लोग घरों के दरवाजों की जगह पर्दे लगाते थे, घरों में औरतें बच्चे बेटियां होती थी और जो बुजुर्ग लोग होते थे वो हुजरों में सोया करते थे और जो जमींदार लड़के होते थे वो राहों में जाकर काम रात गुजारते थे. सिर्फ तालीम याफ्ता लड़के या तालीम हासिल करने वाले बच्चे जो है ना वो माँ बाप के साथ होते थे. बहुत अमन का दौर था और ये था कि हर ईद में बाकायदा हमारे गांव जैदा में इस बस नामी एक जगह है वहाँ पर बाकायदा मेला लगता था और औरतों का मेला भी लगता था और हमारे करीब शाह मंसूर है उसमें भी चीने का मेला लगता था, औरतों का मेला होता था, मर्दों का होता था. और हमारे इलाके के करीब अटक में अबासीन के दरिया के संगम पर मेला लगता था हजरत जी बाबा का, सखी सुल्तान बाबू का. उसमें लोग आते थे और दरिया के किनारे ये पठान लोग हमारे पुख्तून ये रबाब बजाते थे और जो हमारे जो टापे गाते थे और हजारे के लोग माइया गाते थे और पंजाब के लोग कवालियाँ करते थे. यानी इतना अमन था, लेकिन उसके बाद और इतना प्यार था लोगों में कि हजारे पुख्तून और ये पंजाबी लोग
सब जो है ना एक संगम पर मिला करते थे और वहां पर जो है ना ये झूले होते थे वहां पर शेर होते थे हाथी होते थे बच्चे उसकी तमाशा किया करते थे लेकिन वो दौर अब नहीं है नए नस्ल ने वो अमन वो मोहब्बत वो भाईचारा नहीं देखा है और 77 के माशाल्लाह के बाद इस मुल्क में जो जहर आ गया जो जुल्म बर्पा हो गया जो तबाही आई और रूस की अमेरिका के जंग में इस गरीब मुल्क को मुलविस किया उस वक्त भी बादशाह खान बाबा ने कहा कि देखो पराए घर में आग लगाने के लिए मत जाओ ये आप अपनी जोड़ी के साथ घर ले आओगे और ये आप लोगों ने देखा कि वो आग अभी तक लगी हुई है और इस मुल्क में जो लोग वो तबलीगी है वो सूफी है वो सेकुलर है और जो अमन की बात करता है उसको कत्ल कर देते हैं आप अंदाजा लगाए कि हमारे जो मस्जिद है हमारे जो इमाम बारगाह है हमारे जो मुकद्दस मुकामात है यहाँ तक के सूफी रहमान बाबा का मजार भी महफूज नहीं रहा है स्कूलों में मदरसों में और कॉलेजों में और यूनिवर्सिटियों में लोगों को और स्टूडेंट्स को और बच्चों को कत्ल किया जा रहा है तो ये उस 77 के मार्शल ला की और बादशाह खान बाबा ने जो कहा था कि एक बहुत बड़ा अंधेरा आने वाला है ये वही अंधेरा है जो आज तक खत्म नहीं हो रहा है तो इस हवाले से आप लोगों का और हमारा ये फर्ज है कि हम ये कोशिश करें कि इस मुल्क की इस्लाम के तहफ्फुज के लिए और इस मुल्क की हिफाजत के लिए क्योंकि ये लोग जो इस्लाम जो सलामती का दिन है अपने मजमूम और गलत और गंदे मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं तो हम और आप लोगों ने जो सलामती का दिन है इसका साथ देना है और इस मुल्क की हिफाजत जो है ना आपका और हमारा फर्ज है और चाहिए कि इस हवाले से इस मुल्क के जो तरक्की पसंद लोग हैं जो कौम परस्त लोग हैं जो मजदूर है जो किसान है जो तालिब इल्म है वो यकजा हो जाए और एक मशालों का एक सैलाब बन जाए मशालों का एक सैलाब बन जाए और मशालों का एक सैलाब बन जाए तशद्दुद की तारीख चलाओ क्योंकि इसमें शिकस्त नहीं है बल्कि फतह है और ऐसा नूर नूर बन जाए कि इन अंधेरों को लगो कर ले जाए क्या गज़ब के फरिश्ते उसके पीछे फिरेंगे तो आखिर में इसके साथ अगर हम एक प्रपोजल पेश करें कि मशाल के लिए एक फाउंडेशन बनाए जिसके जो आपने बात की है वी कॉल इट मशाल फाउंडेशन for against religious terrorism and violence aur ye sare duniya ke liye ho sirf pakistan ke liye nahi thi aur yahan se hum shuru karenge aur england mein ek ek riyasa mulk sare duniya ke liye hai to sare us mein angrez non angrez indian pakistani sare duniya us mein milenge aur hum usme kaam karenge and I'll be proud with Ziauddin and other people do whatever we can do. Duranga o nasl na bagheer do muhabbat astaji. Duranga o nasl na bagheer do muhabbat astaji. Lal liu gham sapare. Pashan o na katal. Amad zamir buli war nakla pa bazaar do hawas. Halat o nir krama otar. Pashan o na katal. Kunch ya lal. Ye Mashal Khan के बारे में क्योंकि दोस्तों साथियों ने कहा था मेरे मेरा तो ख्याल था कि सिर्फ बादशाह खान बाबा पर बोलूंगा उन्होंने बहुत इसरार किया कि थोड़े बहुत मशाल खान के नजरियात भी बयान करो तो मशाल खान
मशाल खान सूफीज्म के प्रचारक थे, इसलिए मशाल खान के नजरियाती मशगल ये थे कि उसूल इल्म का शौक किताब से दोस्ती। मैंने एक दिन उससे पूछा कि तुम इल्म की बातें बहुत करते हो, मशाल इल्म क्या है, हमें भी जरा समझा। दोस्त ने कहा कि इंसानी दिमाग पर बामन और बामकसद इनकास यानी रिफ्लेक्शन को इल्म कहते हैं। इंसानों के हुकूक के बारे में मशाल खान खुद को ह्यूमनिस्ट यानी बशर दोस्त यानी इंसान दोस्त कहते थे। इल्म के साथ साथ इंसानियत की खिदमत मेरी अवलीन तरजीह है। मशाल कहाँ करते थे कि अगर तमाम लोग एक ही आदम और हवा के औलाद हैं तो फिर इंसानों में फर्क क्या है। मशाल खान ने कहा कि अल्लाह पाक ने सूरज चांद सितारे दरिया पहाड़ फितरत की खूबसूरती खूबसूरत जमीन का सियारा तमाम इंसानों के भलाई के लिए पैदा की है। इस पर तमाम इंसानों का हक है। अल्लाह पाक ने किसी को जमीन के सियारे और जमाल पर कब्जा करने का हक नहीं दिया है और ये तमाम इंसानों के लिए है। अल्लाह का निज़ाम एक कानून तंजीम और उसूल पर चल रहा है। इसमें गड़बड़ करने वालों को अल्लाह पाक ने फसादी कहा है। अल्लाह मोहब्बत करने वालों से प्यार करता है। मशाल खान सूफीज़म के प्रचारक थे, इसलिए वो नो रेसिज्म की बात किया करते थे। मशाल खान कहा करते थे पैगम्बर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे जुमा में वादे फरमाया कि किसी को गोरे और पर और किसी को काले काले को गोरे पर और गोरे को काले पर हुकियत नहीं। जात पात रंग व नस्ल की बातें इंसानों में फर्क पैदा करती है और इसी से तहजीबों का टकराव वजूद में आता है। उनके नज़र में तमाम इंसान बराबर और सबके हुकूक की अक्सान है। पहले के इंसान आपस में मसावात से अमन मोहब्बत और अदम तशद से जिंदगी गुजारते थे। जब मुफादात आए तो रियासत वजूद में आया। इसी वजह से इंसानों में ऊंच नीच का फर्क आया। इसलिए चाहिए कि तमाम इंसानी समाजों से इस किस्म के ख्याल और आमाल खारिज किए जाए ताकि इक्तिसादी और मनुष्य मसावात का रास्ता हमवार किया जा सके। मशाल खान आमरियत को सख्त नापसंद करते थे और बराबरी की बुनियाद पर जमहूरी अंदाज के हक में थे। वो बेचारे जिल्लतों के मारे गरीबों मजदूरों किसानों नादार तालिब इल्मों और बुनियादी हुकूक से महरूम लोगों की जिगरी साथी थे। मशाल खान ने कहा जिंदगी जद्दोजहद के रास्तों में पहला कदम उठाना ज़रा मुश्किल है, लेकिन पहला कदम उठाओ तो वक्त खुद तुम्हारा राहबर होगा। चलो और आगे की तरफ बढ़ो। जिम कदम हुआ उस मलगुरु कदम कदम परेशान औरतों के हुकूक के बारे में मशाल खान कहा करते थे हमारा माशरा औरत के पटे हुए कपड़ों में उसके जिस्म को देखते हैं लेकिन उसकी गुर्बत बेचारगी और बेबसी को नहीं देखते। मशाल खान ने कहा कि बेटी और बेटे में फर्क नहीं होनी चाहिए, दोनों इंसान हैं। औरत मौजूदा कायनात की अजीम सच्चाई है। इसी बुनियादी हुकूक से महरूम न रखो बल्कि ऐसे मालामाल करो क्योंकि आबादी में ज्यादा हिस्सा इसी का है। ये अजीम माँ है, अजीम बेटी है, अजीम बेटी है और अजीम बीवी है। अगर ये मुबीद शेरी बने और तालीम के जेर वर से आरास्ता हो जाए तो दुनिया की तरक्की में बहुत इजाफा हो सकता है और आने वाले नस्लों के अगर ये मुबीद शेरी बने और तालीम के जेवर से आरास्ता हो जाए तो दुनिया की तरक्की में बहुत इजाफा हो सकता है और आने वाले नस्लों के मुस्तकबल को भी संवार सकती है। वजूद जन से है
تصویر کائنات میرا جانوروں کے حقوق کے بارے میں مشال خان کا خیال تھا مشال خان نے سباون ٹی وی کے ایک انٹرویو میں کہا کہ یہ اللہ پاک کی زمین ہے اس میں جتنی حقوق انسانوں کو حاصل ہے اتنی جانوروں کا خیال رکھنا چاہیے جانوروں پر ظلم نہ کرو کیونکہ یہ ایک ناگوار حرکت ہے وہ انسانی اخلاق کے دائرے سے باہر ہے میں خود جانور پالتا ہوں اور ان سے محبت کرتا ہوں چڑیوں کو پانی اور دانا دو اللہ پاک تمہیں اس کا بڑا اجر دے گا مشال خان کے موت کے وقت کچھ الفاظ مشال خان نے موت کے وقت ایسا کہا کہ تم میرے وجود کو مار سکتے ہو لیکن میری فکر نظری اور شعور کو نہیں مار سکتے موت سے پہلے مشال خان کا فیس بک پر یہ شعر آیا تھا کہ پشتو زبان میں زما پہ قتل کے قصداد بچو رزق گزری بچی مڑکا خدا واورا جی کافر تو آخر میں یہ محترمان جو باچا خان بابا پر پی ایچ ڈی بھی کی ہے ڈاکٹر صاحبہ کا بہت مشکور ہوں کہ یہ اس کے سامنے بری بات ہے کہ ہم بول لیتے لیکن ہمیں حکم دیا گیا ہے کیونکہ یہ بہت عالم ہے اور ساتھ جو ہے نا نادر چیما صاحب کا بھی مشکور ہوں اور اس کے علاوہ ضیاء الدین یوسف رائے صاحب کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے یہاں بلا کر اور باچا خان بابا جیسے عظیم ترین شخصیت پر لیکچر دینے کا موقع دیا اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ پیارے لوگوں سے میرے ملاقات کا یہ ذریعہ بن گئے تو میں بہت خوش ہوں اور آپ لوگوں نے جو مجھے سنا اور مجھے جو دل دیا میں آپ کو بہت پیار کی نظر سے دیکھتا ہوں میں آپ کو سلام کرتا ہوں اور آخر میں ان الفاظ کے ساتھ کہ خدا آپ تمام لوگوں کی حفاظت پاکستان زندہ باد afterwards, after the proceedings are closed, and I'm sure you can talk to Iqbal Lala outside. So I'm going to invite one or two questions. Obviously, you can ask both of us in the English. You have this. But one question, two questions, I'll do three questions together, and then Iqbal Lala, or maybe you should ask them. So the first question, do you have the microphones? اقبال لالا نظر سوال اوار زر برمنگم نرابلی انجی تاسونا تورنا اول پتاس پیرا مقربانی تاسلی تکلیف کو پوکرے تاسلی ازاد درکی دیرا پر سمار سوال دارے چھے تاسو ان طویلے چھے چھے پاکستان کی چھے کم پیس روان دے
ta so expectoiti das ta ba justice mi lausi digi. Thank you. इनका इनका सवाल ये है कि जो केस चल रहा है पाकिस्तान में इनका क्या तवक्को है कि इंसाफ मिल जाएगा ये 50 तक गवाह इसमें हो चुके हैं और वीडियोस के जरिए ये हर एक मुल्जिम को या मुजरिम को हर एंगल से दिखाया गया है यानी ये मुल्जिम है तो ये उसका ये पीठ है ये उसका रुख है ये चेहरा है तो और बाद में भी 58वां मुल्जिम भी गिरफ्तार हुआ है तो ये सब 61 मुल्जिम है लेकिन जो वीडियोस दिखाए गए तो उसमें और भी बहुत से लोग निकल आए तो अभी उसका बाद में हमारे जो वकला साहिबान है वो उसका करेंगे या आईओ है लेकिन जहाँ तक केस का ताल्लुक है गवाहान की हद तक जो हो चुके हैं जो जीदार लोग थे जो नहीं डर रहे थे यानी उसमें ये लामदार साहब साहिब है प्रोफेसर था उसका और एक और लेक्चरार औरत है उसने बड़ी जीदारी का सबूत दिया है और भी जो गवाह पेश हुए मिसाल के तौर पर वो जिसको मोटरसाइकिल पर मारा गया था खुदा ने उसको बचाया अली नवाज साहब इंजीनियर जो वार्डन था उसने भी बयान दिए बहुत से गवाह जिन्होंने बयान दिए वो बिल्कुल ठीक दिए हैं तो हमारे वकला के कहने के मुताबिक और जो वीडियोस को देखने के मुताबिक यानी खुद जज साहब भी अपने जगह पर वो बराबर वो नहीं देख सकता था जो फिल्म और मजालिब हुए हैं जो दरिंदगी का मुजाहरा किया गया है वो घर चला जाता फिर बाहर हाल वो रिकॉर्ड किया गया है उसको और जहाँ तक हमारे वकला की कहने के मुताबिक है तो उसमें 90% जो है ना हम केस जो है ना जीत रहे हैं और ये और बात है कि पाकिस्तान में कभी इंसाफ नहीं हुआ है और अगर कोई इस तरह फिर करता है तो ये अच्छी बात नहीं होगी क्योंकि मशाल खान का केस अब आवाम की अदालतों में भी सुना जा रहा है और उस पर बात हो रही है और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है उसने उस पर तो मोटो एक्शन भी लिया था उसका भी नज़र है और हमारा अदालत पर भी हमारा एतमाद है तो मुझे उम्मीद है कि इंसाफ हो जाए और अगर इंसाफ हो गया तो ये तमाम मुल्क के मुस्तकबल के मशालों के लिए बहुत बेहतर होगा और Hello, assalamu alaikum. I'm from the other side. May Afghanistan's beside home or Juran land was cited. My question is that 50 years ago, when Pakistan was born, we were Pashtun Afghan. The struggle was peaceful. Maybe the other tribes were like the Baluch and Sindhis. But there's no result for it. Up to when we have to carry on, you know, just the story, you know, like fairy tale story. When are we going, we haven't mentioned any word of who is targeting us. They're killing us for up to now. Well, why we are not mentioning it in the story? ما پوښتنه دا ده د مشال څخه اول خو مننه کوم ستاسو راتګ نه تاسو ته سلام واچوم او خبره دا ده چې تر 50 کاله کېږي چې موږ وژل کېږو که لر یو که د بر یو نو هلته موږ څه وکړو بلوچان هغه د ازادي غواړي هغه یوازینی حل لاره دا ده چې ازاد شو موږ بل لاره نه وینې ځکه هغوی ته رحم نه کوي تر کله به زموږ پروفیسران به وژل کېږي زمنګ معلمان به وژل کېږي زمنګ کوم خلک چې د علم او کوم خلک چې د مستقبل خبره کوي هغه به ټاګر کېږي او د افغان به ګرځي تر کله مننه کوم ستاسو نه کوم
मैं सिर्फ ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि ये जो इमरान का जो केस है इसमें एपी खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है वो कितना ताउन कर रही है या उसका कैसा रवैया है जो इदारे हैं पुलिस है वहाँ की खैबर पख्तूनख्वा की उनकी हुकूमत का कैसा है इसमें क्या किरदार है तो जहाँ तक पुलिस है तो उन्होंने तो सही तरीके से केस हैंडल किया है बकाया जो गवर्नमेंट आप ये हमारा के पी के है तो उन्होंने अभी तक जो हमारे साथ वादी किए थे कि मर्दान यूनिवर्सिटी का नाम मशाल खान यूनिवर्सिटी रखा जाएगा फिर सवाबी के लोगों ने उसे कहाँ करारदादी भी पेश हुई तो खान साहब से ये कहा कि यूनिवर्सिटी अब सवाबी का नाम नहीं है लिहाजा इसका नाम मशाल खान यूनिवर्सिटी शहीद के नाम पर बनाओ तो खान साहब ने उस वक्त ये वादा भी किया था और शहीद पैकेज देने का भी बात किया था और कानूनी तहफ़ देने की भी बात हुई थी लेकिन अभी तक जो है ना अमलन कुछ भी नहीं अच्छा जो उस भाई ने सवाल किया कि ये बहुत तारीखी सवाल है उसका मसला ये है कि जब आप पख्तूनों के तारीख को देखें सदियों से हजारों साल से तो आपने ये सवाल किया और मैंने कल ये सवाल भाई साहब पर भी किया था कि आपको पता है कि इस पख्तूनों को क्यों मारा जा रहा है तो एक तो ये है कि 40 साल से जो बयानियां है जो नैरेटिव है इस मुल्क में उस के हवाले से जो है ना जो तबाही लाई गई है लोगों को मारा जा रहा है यहाँ तक के स्कूल के निसाब को भी इतना जहरीला बना दिया गया है कि आदमी उसके बारे में सोच नहीं सकता तो ये तमाम चीज़ें जो पहले मैंने बोला कि आप मुनज़्ज़म हो जाए क्योंकि हम भी मुनज़्ज़म नहीं है पाकिस्तान में बहुत अच्छे लोग हैं क्योंकि मुझे मशाल खान के केस के हवाले से पाकिस्तान के लोगों का नियत का पता चल गया ये बहुत प्यारे लोग हैं लेकिन कि बस अलायदा कबूल है तो हम चाहते हैं कि इसका गुलदस्ता बने और फिर उन सवालों का जवाब दिया जा सके और ये जो भाई ने ये सवाल भी किया तो मसला ये है कि पख्तून तारीख के हवाले से रास्ते में पड़े हैं जो भी पुराने ज़माने में बड़ी कौमें आया करती थी वो रूस पर हमला करती थी हिंदुस्तान पर ईरान पर तो वो अगर इस पख्तून को मार देते तो वो उधर पहुंच जाते अगर ये उसको मार देता तो वो बच जाते तो अभी तक ये रास्ते में पड़ा है जी लाला मेरे दो छोटे से क्वेश्चन हैं आपसे इधर आपके वेबसाइट पे ओके सॉरी सबसे पहले तो हम आपको लंदन आने पर खुश आमदीद कहते हैं और ज़ियाउद्दीन साहब और डॉक्टर साहब आपको बहुत मशगूल हैं कि आपसे मुलाकात हुई और आज आपके ख्याल से हम आगा हुए मैं दिल से एक बात पूछना चाहूँगा और मैं उम्मीद रखता हूँ आप सवाल देने की ज़हमत फरमाएंगे कि जो लोग अरेस्ट हुए हैं मेरे इंफॉर्मेशन के मुताबिक हम मुल्ला ज़दा कौन तो हैं तालिबान ज़दा कौन तो हैं लेकिन उसमें कोई भी रिलीजियस पार्टी का बंदा नहीं है मैं आपको सलाम पेश करता हूं कि आज आप यहां पे खड़े होके आप यहां खड़े होके अदम तशद्दुद के ये लेक्चर दे रहे हैं और वो भी बादशाह खान जैसे अजीम हस्ती के बारे में लेकिन जितने लोग उसमें अरेस्ट हुए हैं वो लिबरल सेकुलर जमातों से हैं जो हमारे लिए बहुत बड़ा अलिया है जो हमारे लिए बहुत बड़ा अलिया है लिहाजा मैं और दूसरी बात ये कि जो आप
पाकिस्तान की जुडिशरी के बारे में कह रहे हैं कि हमें उनसे उम्मीद है कि वो इसके बारे में सही फैसला करेंगे, हमें भी उम्मीद है कि सही फैसला करेंगे, लेकिन उनकी कई मिसालें हमारे सामने पड़ी हैं, तो आपका क्या ख्याल है कि अगर कोई खुदा ना पास ऐसी कोई बात होगी तो उसके लिए कोई आपका प्लान बी भी है कि नहीं? I know the lady said no comments, but I just want to add to you, sir. मैं आपसे सिर्फ ये बताना चाहती हूँ कि मेरा भी घर जलाया गया था. मेरे खामन ने 14.5 साल सजा काटी ब्लास्फेमी के फेक केस में, और उसका only case in Pakistan that went through the judicial system and he was acquitted in the end. But the culprit who blamed him for blasphemy, they are scot free. तो मैं ये चाहती हूँ कि आपने बहुत दुख सहाया. सबसे पहले मेरा आपको सलूट. मैं मशाल खान की वीडियो नहीं देख सकती क्योंकि मैं बच्चों की माँ हूँ. मेरा घर जला था, मैंने सब देखा है. मेरे लिए ये बहुत दर्दनाक वाकया था. लेकिन जिस दिन आपने ये कहा कि when writ of Pakistan is going to be respected that day, मशाल खान will get justice, that day I cried because the writ of Pakistan is what happened recently, what Mullah Rizvi did. They have given our street out to terrorists. They have given our streets out to extremists. Already being trampled upon, तो please आप बुजुर्ग हैं, ठीक है? मैं डरती हूँ क्योंकि मेरे बच्चे हैं, वो पाकिस्तान नहीं जाना चाहते. आप बुजुर्ग हैं, आप वहाँ रहते हैं. Please lead people, because we can't speak, we cannot even utter a word against blasphemy. जब मेरे हस्बैंड का केस हुआ, तो मुझे डराया जाता था कि आप उनको छोड़ दें, आप अदालतों में ना आएं. मेरे हस्बैंड का क्लोज कोर्ट में ट्रायल हुआ था. So please lead the way. And this gentleman who said that we want to set up a foundation, please do it now. Our yes. children are dying, our houses are burning. And we want to... Could he propose this foundation thing? ये सब सेकुलर या वो लिबरल लोग हैं, ऐसा नहीं है. हाँ, इसमें लोग हैं जो प्लेन जिन्होंने किया है वो वही लोग हैं जो हमेशा से इस मुल्क में ये काम करते हैं. इसमें दहशतगर्दी है, इसके पीछे कोई और, इसके पीछे वर्दी है. ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है. जवान साहब, आपने ये कहा कि इस पे जो लिबरल लोग हैं या सेकुलर लोग हैं, तो वो इशारा भी मैं समझ गया. असल में मसला ये है कि ये जो दहशतगर्दी है और ये तूफान जो है, ये घार और पहाड़ों से उठकर अब ये यूनिवर्सिटियों तक पहुंच गए, और उसमें ये अक्सर हम ये कहते हैं कि यार ये दाई बाजू की जुमाते जो है ना इस तरह करती है, बदकिस्मती से जो खुद को बाएं बाजू वाली जुमाते कहती है, सारा जंग मुफादात का है. एक तो दुनिया में जगह इस्लाम का जंग नहीं है, सारा मुफादात का जंग है. तो अभी हमारे जो वो लिबरल लोग थे उसके दिमाग में भी दहशत का अजदहा बैठा है. वो भी अपनी मुफादात के लिए मशालों को कत्ल करते हैं, और उस लिबरल और सोशल लोगों में अच्छे लोग भी है, नेक लोग भी है, उसकी हम मिसालें दे सकते हैं. जैसा अब्दुल लतीफ अफरीदी साहब है, जैसा जमीला बीबी है, जैसा सना बीबी है, बहुत से लोग मैं आपको बता दूंगा. तो खैर, चंद लोगों की जो उन्होंने ऐसा काम किया है, या मतलब ये दोस्त पर हम सारे तारीफ को यानी वो नहीं उठा सकते हैं. हो सकता है कि वो जो है ना उन काबा ड्रेस करे, और चाहिए कि वो ऐसे लोगों को टिकट न दे. जी अच्छा जी लास्ट में और ये तो
हमने कहा कि मशाल खान के नाम से कुछ ऐसा बन जाए कि हम ये तहरीक आगे ले जाए फाउंडेशन का फाउंडेशन तो है ये तो आप लोगों का काम है तो वो तो मतलब सब लोग नवाज के लिए हम इस पे बात करेंगे मैंने आपसे ये कहा कि इंसाफ कभी हुआ नहीं है पाकिस्तान में लेकिन चूंकि ये वाहिद केस है यानी उससे तो हमारे बहुत से मशाल मारे गए हैं बहुत से लोगों को इंसाफ नहीं मिला है ये देखो हमारे एपीएस के जो 148 मशाल थे वो भी इस मशाल की वजह से उसका मुकदमा शुरू हो चुका है और फजल खान साहब और जो बैरिस्टर अमीरुल्लाह खान हिदायतुल्लाह चमकानी साहब का बेटा वो केस लड़ रहे हैं तो बहुत से सवाल तो ये जो है ये कासिम शीरानी की बात ये हमने की थी वो बच्ची के साथ जो ज्यादती हुई थी तो वो भी बात हमने की और अभी जो है ना अभी एक और नया वाकया हुआ है उस पर भी हमारे भाई साहब ने बात की तो अभी जो है ना ये जो सोशल मीडिया है या मिसाल के तौर पर मशाल खान की वजह से तो ये है कि बहुत बेदारी आ गई है और लोग और मैंने आपको ये भी कहा कि पाकिस्तान में बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं नेक लोग हैं लेकिन वो मशाल खान की वजह से मैं जिस गांव से ताल्लुक रखता हूँ हमारे गांव में सन के लोग रवादारी तारीख वाले बलूचिस्तान के लोग हर जगह से कल तक आ रहे हैं मैंने टेलीफोन पर पूछा तो ये लोग यकजहती का इजहार कर रहे हैं सिर्फ आपके मुताबिक इसको मुनासब कर रहे हैं दादा दो क्विक क्वेश्चन है एक तो ये कि जब मशाल का कत्ल हुआ था उसके बाद मजहबी कुछ जो एलिमेंट्स हैं उन्होंने इसको हाईजैक करने की कोशिश की थी कि इसको जैसे वो सेंसिटिव एक इशू था ब्लास्फेमी का जस्ट इन एडिशन टू व्हाट द लेडी जस्ट ब्रॉट इट अप कि उसको आपने किस तरह हैंडल किया जो उसको एक मजहबी रंग देने की उन्होंने कोशिश की थी लोकल पार्टीज ने और एक दूसरा सवाल मेरा ये है कि मशाल के रूम में जो कार्ल मार्क्स की तस्वीर और शेख वारा की तस्वीर वगैरह थी उससे बस हम ये जानना चाह रहे थे कि मार्क्सिज्म का उसकी सोच पे कितना गहरा असर था कभी उसने घर पे इस पे बात की और क्यों आपको लगता है कि ये भी एक वजह थी लोगों की उसके खिलाफ एक मुनज्जम जो तहरीक चलाई उन्होंने ब्लास्फेमी की जस्ट बिकॉज ही वाज यू नो फॉलोइंग अ सर्टेन आइडियोलॉजी तो सो प्लीज इस पे अगर आप कमेंट जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि मशाल खान के कत्ल के बाद एक तो उसे बहुत ज़ालिमाना तरीके से कत्ल किया गया वो आप लोगों ने देखा फिर उसमें सबसे बड़ा जुर्म ये किया कि उस पर तौहीन रिसालत का इल्ज़ाम लगाया और मैं खुद मशाल खान को मैंने सुना है और वो पैगंबर अलैहिस्सलाम के बहुत हवाले दिया करता था उसके इंसाफ के निज़ाम के हवाले दिया करता था उसकी माँ सैयद है उसके माँ ने उसको कुरान सिखाया है वो तर्जुमे पर पढ़ता था ऐसी बात नहीं है ये है कि देखो इस मुल्क में कल ये भाई बात कर रहा था कि अगर किसी हमसाए का कुत्ता आपको पसंद न हो तो उस पर हमसाए का कुत्ता पसंद न हो तो उस पर दीवाने का इल्ज़ाम लगाओ तो बस खुद लोग उसको मार देंगे अगर कोई बंद आपको पसंद न हो तो उस पर जो है ना तो इन रिसालत का इल्ज़ाम लगाओ तो बस तुम बस बेगम रहो वो हो जाएगा लेकिन एक बात है कि मशाल खान के कत्ल के बाद ये इन लोगों ने पंपलेट भी शाया किए इन लोगों ने जलसी भी किए और ये था कि अकेले ये लोग नहीं थे जिसे आप लिबरल और या सेकुलर लोग कहते थे वो भी साथ थे लेकिन ये है कि
कि मशाल खान का जो सवाल है और जो केस है वो पाकिस्तान में इतना मकबूल हुआ और जैसे भाई साहब ने शेर में कहा था कि ये एक नूर का सैलाब है इंशाअल्लाह ताला ये तमाम अंधेरों को बहा कर ले जाए। थोड़ी सी मुख्तसर सी बात आपकी बात के जवाब में नहीं कह सकता ये मशाल खान का कसूर ये था कि उसने यूनिवर्सिटी में जो करप्ट माफिया थी उनको एक्सपोज किया था। मशाल खान का कसूर ये था कि वो जो यूनिवर्सिटी ने फीसों में बेतहाशा इजाफा किया था उस पर आवाज उठता रहा था। मशाल खान का कसूर ये था कि यूनिवर्सिटी में एक एक बंदा तीन तीन पोस्टों पे काम करता था तनख्वाहें लेता था उस पे बात यही उसका कसूर था बाकी कुछ नहीं। कोई बात एक और बात ये जीआईटी की रिपोर्ट जो है चलो मशाल खान ने तो खैबर एवीटी को या औरों को इस तरह इंटरव्यू देकर वो तो उसके आंखों का कांटा बन गया लेकिन जीआईटी की जो 13 एजेंसियों की पाकिस्तान की मुस्तनद एजेंसियां है उनकी रिपोर्ट को आप देखें तो उन्होंने कहा कि मशाल खान ने जो कुछ कहा है इससे बढ़कर इस यूनिवर्सिटी में हुआ है जो करप्शन है आज भी उसका वीसी जो है पता नहीं कोई 24-40 करोड़ के केस पर चल रहा है और इसके अलावा जो जुल्म हुआ था शराब पकड़ा लिया था नशा और शराब फिर बाद में पकड़े गए वो तो टीवी पर दिखाए थे तो लिहाजा इससे साबित हो गया कि मशाल खान ने सच कहा था और वो जीआईटी ने भी उसको सपोर्ट किया। बकाया जीआईटी के ऑफिसर ने मुझे कहा कि मैं तो इसे गिरफ्तार नहीं कर सकता हमने निशानदेही किए पकड़ लें लोगों को हाँ जी और इसके पीछे फिर सियासी लोग भी है सियासी लोगों ने बहुत दौलत कमाया है इसमें। Assalamu alaikum and thank you so much to everybody who's made comments and to the speakers. I'm not normally one to get up in front of people, but I wanted to ask, because we keep touching on, sorry, I'll have to go say the NA because it's in English. But we keep touching on the people on the stage being leaders and you know being beacons of a movement, essentially. And I wondered, because I feel quite inspired by what I've heard, what we can do as members of the audience, rather than looking to you for leadership, what we can actually do to be part of that, and what we can do from here or from Pakistan, so that it's more of a meaningful change collectively rather than us just sitting and listening to you. अलैकुम लाला जी मैंने आपसे दो सवाल पूछने हैं एक थोड़ा बड़ा होगा एक थोड़ा छोटा होगा। तो पहला सवाल थोड़ा अजीब है लेकिन आप शायर हैं तो शायद आपको समझ आएगा। आपकी नज़र में उम्मीद क्या चीज़ है और आपको उम्मीद कहाँ से मिलती है? और जो एक छोटा सवाल है वो ये है कि मशाल खान कौन शायर किस शायर को पसंद करते थे? वो तो शायरी में पश्तो ज़बान में बचपन में रहमान बाबा को बहुत पसंद कर रहे थे क्योंकि उसने तबीयत लगा बैठे रहा पापोन ना ये सब ना चारों ओर तो उर्दू में वो ना वो ना भूल गया वो जो सब से जो है ना गाती है और जो उम्मीद क्या है और आपको कहाँ से उम्मीद मिलती है? समझ गया ये तो जहाँ तक जो है ना उम्मीद की बात है तो मैं तो कभी भी ना उम्मीद नहीं रहा हूँ और उम्मीद का दामन साथ भी नहीं छोड़ना चाहिए और उम्मीद पर मैंने नज़म भी लिखा है गुलशी गुल बदल पर ले बराशी गुलगुल पातशाही پدې چمن پر له براشي او د غړ په دشتو به موږ پړي وټای کړنه په موږ به وري ګډیرا ته احسان سره او پرنګلای به د سهار د باد پټال پزنګي او د کړمار وریا براشي د بارا سره دا دا یو مېد د چې خیالات وو په ماشاالله
he has used very beautiful images. I can't translate it well. But to be short, Iqbal Lala says that spring will come, birds will sing. ये तो इंसान के लिए और जीवन के लिए तो जरूरी है कि आप लोग साथ दे तो ये जस्टिस पार्क मशाल खान की आवाज भी जो है ना वो मजबूत होगी और ये तो एक पंसद पी ने कहा था कि जिस जगह से भी इंसान दोस्ती की आवाज उठे हमारा फर्ज है कि हम उस जगह में जुड़ गए اقبال لاله زه تاسو سلام کوم زه خپل هم تاسو سره ویل اتی سره نږدې اوسم په اړه ته تاسو راځئ او تاسو ته پته دی چې هلته زموږ یو مدرسه هم ده مدرسه اکانیا نو زه چې کله کلي ته ځم نو زه وګورم چې زما پښتون ځوان له ټوپک خبرې کوي دلته ځوان چې دی هغه د قلم خبرې کوي لکه اوس تاسو وګورئ د مشال خان منچ حمله کړې ده نو دا خو هم زموږ پښتانو زموږ د دې پښتون د زوال وجه څه ده नौजवान ने ये सवाल किया कि मैं मेरा ताल्लुक भी बाल लाला के इलाके से है मैं जब वहाँ नौजवानों को सुनता हूँ तो बंदूक की बात करते हैं हम यहाँ कलम की बात करते हैं तो इसकी क्या वजह है बाल लाला बताएंगे और मैंने ये भी जिक्र किया कि वहाँ एक मदरसा भी है जिसके माहौल में जिसके असर की वजह से वहाँ जंग और दहशत की बात अच्छा नहीं मैं ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान इस वक्त जिस तरह नफरत और करप्शन और दहशतगर्दी के तूफानी समंदर में डूब रहा है डूबा हुआ है इसके बावजूद आप उम्मीद रखते हैं कि आपको इंसाफ मिलेगा और लाला ज़ियाउद्दीन आप समझते हैं कि हमें जिस तरह पाकिस्तान में दहशतगर्दी मजहबी सियासी जिस तरह चल रही है वहाँ ऐसे पुराना हालात हो सकते हैं कि मलाला यूसुफ़ज़ई भी वापस एक हिफाजती के तौर पे वापस जा सकती है बेसिकली मेरा सवाल नहीं है बल्कि जिस दोस्त ने ये मिशाल खान फाउंडेशन की बात की है और उस दोस्त को मैं कहता हूँ कि बहुत अच्छी तरीज है और जैसे बाज दोस्तों ने ये कहा है कि इंसाफ मिलेगा लाला ने तीन चार दफा कहा है रोशनी आगे जाती है फैलती है तो पीछे नहीं आती उसकी मैं एक छोटी सी मिसाल दूंगा वो शायद लाला नहीं कर सके हम और लाला एक गरीब कल्चर से निकले लेकिन आप सब के लिए मैं बताऊं कि इस साल डॉन के ग्रुप ने हेरल्ड वाले में इस साल का आम इंसान की एक सर्वे करवाया है तो उसमें आपके लिए आपकी सपोर्ट से आपकी मोहब्बत से दुनिया भर की मोहब्बत से खाओ कैनेडा में उस मोहब्बत से मिशाल खान ने 9,703 वोटें लेकर उस टीम में नवाज शरीफ थे इमरान खान थे शहबाज शरीफ थे और असद यार मली थे हजरहमान था लेकिन सब ने किसी ने 700 किसी ने 800 किसी ने 1,000 इससे आगे नहीं गुजरा तो ये लोगों की मोहब्बत है वो सियासतदार इंसानों का फाउंडेशन बनेगी और ये शमा जलती रहेगी और आगे जाएगी Thank you.
हम सब जो है हक के साथ करें और हम सब
इकबाल लाला के साथ खड़े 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 हैं। मैं ये बात खुलकर करना चाहता हूँ। I want to say it very openly, categorically, very openly. I want to say this. That इकबाल लाला, he is the embodiment of Suryasar. ये नहीं मैं इस्लाम के हवाले जो हम बात करते हैं ना, हम सब मुसलमान हैं, कुछ कुछ मुसलमान नहीं है, ऐसी कुछ बात नहीं है, जो मुसलमान है कम से कम, और इस्लाम के नाम पे जो उनके साथ हुआ है या मेरी बेटी के साथ हुआ है, मैं उन सबको कहना चाहता हूँ कि जो इकबाल लाला के साथ खड़ा है वो हक पे है, वो फायदे में है। जो इनके खिलाफ खड़ा होगा, इनके फलसफे के खिलाफ खड़ा होगा, वो घाटे में होगा। दैट इज शॉर्ट। मेरा नाम बात करती है। मेरा सवाल ये है कि जो हमारे साथ, जो हमारे भाई मशाल के साथ हुआ, वैसा ही जो उससे अलग नहीं अफगानिस्तान में रफशंदा के साथ भी हुआ, उसकी भी वीडियो यूट्यूब पर है। उससे ना सिर्फ ईद दोस्त हमारा गया, उसे जला भी दिया गया उसके बाद, और ये सब तकबीर की सदाओं के साथ हुआ। हमारा तकबीर रखता रहा, लोगों को पता ही नहीं था कि वो का क्या है। उनके सवाल ये है क्या और ऐसे बहुत से लोग हैं, मतलब अगर धाम मैंने शुरू किया है तो वक्त की कमी की वजह से मुकम्मल नहीं कर पाएंगे। हम जब भी इसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, हमसे कहा जाता है कि आप मदारस के खिलाफ हैं, मौलवियों के खिलाफ हैं। ऐसा कुछ नहीं है, मदारस पहले भी थे, इंशाल्लाह रहेंगे। क्या उनमें जो मदरस, उनकी कोई वेटिंग का सिलसिला है? क्या हुकूमत कभी उसके लिए इनका बैकग्राउंड चेक करेगी या कोई क्वालिफिकेशन उसके लिए सेट की जाएगी, जिसका ये कम से कम वो उनके पास हमारे बच्चे जाते हैं तो वो महफूज रहें? ये मेरा सवाल है। रिक्वेस्ट है या जो भी है, लेकिन मशा एक ब्लेस्फेमी के केस में एक और है, हमारे जुनेद हफीज जो फुल ब्राइट स्कॉलर हैं वो वापस आए थे बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी में, प्रोफेसर थे,
और वो अभी तक पाकिस्तान में जेल में हैं ब्लास्फेमी के केस में हैं उनके लॉयर को भी टारगेट किल करके कत्ल कर दिया गया राशिद रहमान जो मशल खान फाउंडेशन की बात चल रही है मैं चाहती हूँ या जो भी एक अल्फाज नहीं है मेरे पास लेकिन मैं यही चाहती हूँ कि कुछ जो फाउंडेशन है उसे कोई प्रैक्टिकल कोई सलूशन निकले जो भी ब्लास्फेमी के केसेस में जेलों में फंसे हुए हैं उनके लिए लॉयर्स का बंदोबस्त हो या जो भी हो कुछ प्रैक्टिकल कोई स्टेप आए और इसके अलावा मेरा एक सवाल इकबाल सर से यही है कि पाकिस्तान में हालात इस तरह हो गए हैं कि जो भी ब्लास्फेमी के खिलाफ बोले जो भी एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स के खिलाफ बोले या फिर जो किडनैपिंग्स आज डिसअपीयरेंस इनफोर्स डिसअपीयरेंस के खिलाफ बोले उसका पाकिस्तान में रहना बहुत मुश्किल हो गया है तो आप नौजवान नस्ल को क्या तनकीद करेंगे कि जैसे अगर मशहूर खान ने आवाज़ उठाई तो उसको कत्ल कर दिया गया हम क्या करें नौजवान हम आवाज़ ना उठाएं हम सिर्फ जनरल बातें करें कि मुझे इंसाफ चाहिए या फिर हम स्पेसिफिक हो कि ये चीज़ गलत है और हम इसके खिलाफ हैं मतलब सलूशन क्या है मुझे तो कुछ समझ सबसे पहले तो आपको लंदन आने की खुश आमदीद कहते हैं और इसके अलावा चूँकि हम आम लोगों की बात कर रहे हैं और आम लोगों के हकूक़ की बात कर रहे हैं तो हमें एक चीज़ में बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना चाहिए कंफ्यूजन ये डाली जाती है कि पाकिस्तान में ये जमात सेकुलर है और ये नॉन सेकुलर है या वो है राइट और लेफ्ट की बात हो रही है तो पाकिस्तान में जो पॉलिटिक्स हो रही है वो लेफ्ट और राइट की बिल्कुल भी नहीं है That is something else. मतलब उधर कोई सेकुलर जमात नहीं है इस टाइम इसका सबूत यह है कि जो सेकुलर जमात कहलाई जाती है उसके उसका नाजिम आपके उसका क्या रोल था मशाल खान उसका रोल तो सेकुलरिज्म इस चीज़ में बिल्कुल कंफ्यूज ये इसलिए ज़रूरी है ताकि हम आम लोग आपकी बात कर रहे हैं तो हमें कन्फ्यूज़ किया जाता है कि फलाना जुमात सेकुलर है फलाना तो उसमें सेकुलर कोई जुमात पाकिस्तान में इस टाइम नहीं है दूसरी बात यह है कि मशाल खान को कत्ल करने वाले उनको ये बोलते हैं कि नॉन स्टैटिक एक्टर थे उनको नॉन स्टैटिक एक्टर करना देते थे जबकि अभी कराची में बेगुनाह नौजवान को कत्ल किया गया है और उसको कत्ल करने वाले रियासती इदारे थे नकीब उसको दहशत